पत्नी मायके जाती है और पति को मैसेज भेजती है, मेरी मोहब्बत को अपने दिल में ढूंढ लेना, और हाँ, आटे को अच्छी तरह गुथ लेना, मिल जाए अगर प्यार तो खोना नहीं, प्याज काटते वक्त बिल्कुल रोना नहीं, मुझसे रूठ जाने का बहाना अच्छा है, थोड़ी देर और पकाओ, आलू अभी कच्चा है, मिलकर फिर खुशियों को बांटना है, टमाटर जरा बारीक ही काटना है, लोग हमारी मोहब्बत से जल न जाए, चावल टाइम पर देख लेना कहीं गल ना जाए, कैसी लगी हमारी गजल बता देना, नमक कम लगे तो और मिला लेना। पति ने सुपर रिप्लाई दिया, तुम्हारी यही अदा तो दिल को भा गई, तुम्हारे जाते ही पड़ोसन खाना पकाने आ गई।